दस चार हट तुद सजिया
with them. Doe dile chode hat dale do shabd bade nede nede da sambandh rakhe एक गुरु नानक पातशाह जी दे एक गुरु अंगद पातशाह जी दे एक पहले जामे दा दूजा शब्द दूजे जामे दा पर उन्हां दी दोहां शब्दां दी विचारधारा नूं समझना है अज दे दिन प्रति सारी तस्वीर क्लियर हो जाएगी। गुरु नानक पातशाह जी का शब्द उनके लफज ने संसार सिरजे है, कुदरत साजी है, इस जगत का घर साजे है, बनाया है, उनके बीच दो दीवे बना देते, एक रात नूं चानन करन लई, एक दिन रखन लई। क्यों? क्योंकि घर विच तां रात नूं अंधेरा करके लोग सौंदे ने, सौण लई अंधेरा चाहीदा है। पर एक ख्याल करियो, बाजार जिथे व्यापार हुंदा होवे ते जदों तक व्यापार चलदा होवे उत्थे अंधेरा नहीं चाहीदा, उत्थे अंधेरा नहीं चाहीदा। इसलिए उत्थे रात नूं भी चानन चाहीदा, दिन नूं भी चानन चाहीदा। गुरु कहिंदे ने, मैं देखदा कि इस संसार कोई सौण दी धरती नहीं, बल्कि जीवन दे व्यापार दा केंद्र है। ते इसे लई व्यापार दे केंद्र विच सौना नहीं मंगदा, जागृति चाहीदी। ते जागृति चानन लोड़ दी, अंधेरे विच नींद आउंदी। ते गुरु नानक पातशाह जी ने भी इहो गल आखी, शब्द उठे भी ये लफज गए। तुद आपे धरती साजी है, चंद सूरज दोए दीवे,
ਹੱਟ ਕਰਨੀ ਅੱਛੀ। 14 ਲੋਕ ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਇਸਨੂੰ 14 ਤਪ ਆਖਦੇ ਨੇ। 14 ਲੋਕ ਉੱਥੇ ਵੀ ਦੋਏ ਦੀਵੇ 14 ਹੱਟ ਨਾਲੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਨੁੱਖ ਇੱਥੇ ਸੌਣ ਲਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਕੁਛ ਖਰੀਦੋ ਫਰੋਖਤ ਲਈ ਆਇਆ ਹੈ। ਇਹ ਗੱਲ ਵੱਖਰੀ ਹੈ ਕੀ ਖਰੀਦਣਾ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਆਖਿਆ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਹਾਂ ਕੋ ਆਏ ਸੋਈ ਬਿਹਾਜੋ, ਇਹ ਮਨੁੱਖ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕੁਝ ਵਿਹਾਜਨ ਲਈ ਆਇਆ। ਵਿਹਾਜਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਖਰੀਦਣਾ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਗੁਰੂ ਨੇ ਬਾਰ ਬਾਰ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਪ੍ਰਾਣੀ ਤੂੰ ਆਇਓ ਲਾ ਲੈਣ, ਜਾਂ ਕੋ ਆਏ ਸੋਈ ਵਿਹਾਜੋ। ਬਾਬਾ ਨੇ ਹੱਟ ਖੁੱਲ ਗਏ ਨੇ, ਇੱਕ ਨਹੀਂ 14 ਹੱਟ ਨਾਲੇ, 14 ਲੋਕ ਮਨ ਹੱਟੀਆਂ ਨੇ। ਇੱਥੇ ਤੂੰ ਕੁਛ ਵਣਜ ਵਪਾਰ ਲਈ ਆਇਆ, ਬੜੀ ਰੌਣਕ ਹੈ ਇੱਥੇ, ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਚਹਿਲ ਪਹਿਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੀ ਰੌਣਕ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਦਿਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਜਾਣ ਨੂੰ। ਬਸ ਇਹੋ ਕਾਰਨ ਹੈ ਮਨੁੱਖ ਜਦੋਂ ਇਸ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਆਉਂਦਾ ਇਹਨਾਂ 14 ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ। ਇਹ ਗੱਲ ਵੱਖਰੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਵਿਹਾਜਨ ਦਾ ਪਤਾ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਦਿਲ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਇਹਦਾ ਰੌਣਕ ਵੇਖ ਕੇ, ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਪਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਅਗਲੀ ਅੱਧੀ ਲਾਈਨ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕੰਪਲਸਰੀ ਗੱਲ ਨਾਲ ਆਖ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਮਨੁੱਖ ਤੂੰ ਆਇਆ ਹੈ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ, ਨਿਰੰਕਾਰ ਨੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਬਣਾਇਆ ਹੈ, ਆ ਗਏ ਰੌਣਕ ਹੈ, ਤੇਰਾ ਦਿਲ ਵੀ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਕੰਪਲਸਰੀ ਉਹ ਇਹ ਵੀ ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਬੈਠਾ ਰਹਿਣਾ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ। ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਸੀ ਜਿੱਥੋਂ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਦਾ ਮਸਲਾ ਛਿੜਦਾ। ਉਹ ਗੱਲ ਇਹ ਸੀ ਖੁੱਲੇ ਹੱਟ ਹੋਆ ਵਪਾਰ ਜੋਤੀ ਸੇ ਸੋ ਚੱਲਣ ਹਾਰ। ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਤੈਨੂੰ ਦਿਸਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਦਿਸਦਾ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਉਹਨੇ ਚਲਾ ਜਾਣਾ, ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਰੁਕਣਾ। ਦੋਵਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਵਿੱਚ ਆ ਫਰਕ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਹੈ ਜੋ ਦੀਸੇ ਸੋ ਚੱਲਣ ਹਾਰ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਸ਼ਬਦ, ਪਰ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਖੜਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਨੇ ਜਨਮ ਲਿਆ। ਸੁਭਾਅ ਆਪਾਂ ਜਿਹੋ ਜਿਹੋ ਬਾਣੀ ਨੂੰ ਵਿਚਾਰੀਏ ਬੜੀ ਸੁੰਦਰ ਕਹਾਣੀ ਮਿਲਦੀ। ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਆਖੀ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਦੋਂ ਇਸ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਨਾ ਜੋ ਪਹੁੰਚੇ ਸੋ ਚੱਲਣ ਹਾਰ, ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਜਾਣਾ ਹੀ ਜਾਣਾ, ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੀ ਜਾਣਾ। ਮੈਨੂੰ ਦਿਲ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀ ਇਸ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਭਾਵੇਂ
ਕੋਈ ਘਾਟੇ ਬੰਦਾ ਸੌਦਾ ਕਰ ਲੈ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਵਾਧੇ ਬੰਦਾ ਕਰ ਲੈ, ਇਹ ਗੱਲ ਵੱਖਰੀ ਹੈ, ਪਰ ਜਾਣਾ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਪੈਂਦਾ। ਇੱਕ ਘਾਟੇ ਬੰਦਾ ਸੌਦਾ ਕਰ ਗਿਆ, ਕੁਝ ਵਾਧੇ ਬੰਦਾ ਕਰ ਗਿਆ, ਪਰ ਚਲੇ ਦੋਨੋਂ ਗਏ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਜਾਣਾ ਹੀ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਘਾਟੇ ਜਾਂ ਵਾਧੇ ਦਾ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਮਨੁੱਖ ਦਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇਸ ਬਾਜ਼ਾਰ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਣ ਨੂੰ। ਇਹਨੇ ਇੱਕ ਖਾਸ ਹਦਾਇਤ ਕੀਤੀ ਕਿ ਹੇ ਮੇਰੇ ਰੱਬ, ਮੈਂ ਇਸ ਬਾਜ਼ਾਰ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਲਓ, ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਤਰਕੀਬ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ, ਉਹ ਇੱਥੇ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ ਮਨੁੱਖ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਜਾਵਾਂ ਨਾ। ਆਹ ਤਾਂ ਗਿਆ ਜਮਾਨਾ। ਜਿੰਨੇ ਮੈਡੀਸਨ ਬਣੀਆਂ ਨੇ, ਜਿੰਨੇ ਹੋਸਪਿਟਲ ਬਣੇ ਨੇ, ਜਿੰਨੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਨੇ, ਅਮਰ ਫਲ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਖਿਆ, ਜਿੰਨੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਨੇ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦੇ ਕੁੰਡ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਖਿਆ, ਸਾਰੀਆਂ ਕਹਾਣੀ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਇੱਕ ਖਾਸ ਖੜੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਜਾਵਾਂ ਨਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਕੋਈ ਐਸਾ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਮਿਲ ਜਾਵੇ, ਮੈਂ ਹਜੇ ਟਿਕਿਆ ਰਹਾਂ, ਕਿ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਅਮਰ ਫਲ ਦੇ ਦੇਵੇ, ਮੈਂ ਟਿਕਿਆ ਰਹਾਂ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਵਾਂ ਨਾ। ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਅਮਰ ਕਥਾ ਸੁਣਾ ਦੇ, ਮੈਂ ਜਿਉਂਦਾ ਰਹਾਂ ਇਸ ਬਾਜ਼ਾਰ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਵਾਂ ਨਾ। ਤੇ ਗੁਰੂ ਨੇ ਆਖ ਦਿੱਤਾ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ, ਜੋ ਪਹੁੰਚੇ ਸੋ ਚੱਲਣਹਾਰ। ਇਸ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਮਾਲਕ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸਾਜੇ ਹੈ, ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ, ਰੌਣਕ ਹੈ, ਦਿਲ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਇਹਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਲਾਹ ਖੱਟਦਾ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਨੁਕਸਾਨ ਖਾਂਦਾ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਘਾਟੇ ਬੰਦਾ ਸੌਦਾ ਕਰੇ ਜਾਂ ਲਾਏ ਬੰਦਾ ਕਰੇ, ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਤੇ ਮਨੁੱਖ ਦਾ ਦਿਲ ਜਾਣ ਨੂੰ ਕਰਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਇੱਥੋਂ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ, ਮੈਂ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਕੋਈ ਤਰੀਕਾ ਦੱਸੋ, ਮੈਂ ਜਿਉਂਦਾ ਰਹਾਂ। ਤੇ ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ ਸੀ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸੀ, ਜੋ ਪਹੁੰਚੇ ਸੋ ਚੱਲਣਹਾਰ। ਤੇ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਹਿ ਦਿੱਤੇ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਤਰੀਕਾ ਦੱਸਾਂ। ਬਹੁਤ ਉਹਦੇ ਨੇੜੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਬਹੁਤ ਵਾਰ। ਪਰ ਇੱਥੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੋਰ ਜੋੜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਉਹ ਸਮਝਣਾ, ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਨੇੜੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਕਹਿੰਦੇ
जिन सच अमृत पीवे, जेड़ा सच्चा अमृत पी लैंदा है। इत्थे लफ़्ज़ सच नाल जोड़ दिंदा है, जेड़ा केवल शब्द नाल है, जेड़ा सच्चा अमृत पी लैंदा है। हुण सोचना पएगा, पहले तवे इक लफ़्ज़ सिख लो, अमृत लफ़्ज़ बणिया कित्थों? इस शब्द दी मृत्यु कहते ने मौत, मृत्यु मृत्यु मौत कहते। गुरबाणी अंदर भी बहुत थान से लफ्ज आया है, विरोधी लफज बनाना हो वे, उन दिनाल केवल आड़ा लाना है। जुने जन्मा जन्मात्रा उन इन दिनाल आड़ा ला दियो की बनेगा? अजोमी जन्म मरण तो रह, काल मौत, उन इन दिनाल आड़ा ला दियो बनेगा? अकाल मौत तो रह, जिंदे ते काल मौत नहीं आती, तू अकाल है, तेरे ते मौत नहीं आती, ना वो मरे ना हो वैसो, तू अकाल पुरख ना ही सिर काला। गुरबाणी तेरा नाम अकाल पुरख क्यों है? क्योंकि तेरे सिर ते काल कोई नहीं। हुण काल लफज उतरने अगे केवल आड़ा लाण नाल अकाल बन गया। जोनी दे अगे केवल आड़ा लगन नाल अजोनी बन गया। हुण मृत दे अगे आड़ा ला दिओ की बनेगा? अमृत, अमृत जन मृत मौत, उनका विरोधी शब्द है अमृत। मृत्यु तो है जिथे मौत नहीं आती। हुण जिथे जदों मनुख ने वेख्या कि मैनू मौत तो बचन का कोई सिर जरिया चाहिए, मैं बाजार बड़ा खूबसूरत है इतने आ गया, मैनू मौत ना आवे, मैं इथों जावा ना, मैनू मृत्यु भी चाहिए, अमृत चाहिए जिहड़ा मृत्यु तो रहत होए, मरना। गुरु ने आख्या लै मैं तैनू तरीका दसना, वो एक सच अमृत पीवे। लफ़्ज़ सच क्यों जोड़िया? लगे तेन पहले सच ते झूठ समझना पड़ेगा, क्योंकि जिस चीज की भी आम लोड़ हो गई उनकी नकल भी शुरू हो जाती है, झूठ भी शुरू हो जाती है, डुप्लीकेसन भी शुरू हो जाती है। हम दुनिया का हर मनुख ही मृत्यु तो रहत होना चाहता है, यदा मनुख है जोड़ा आखे मैं मरना चाहना, मरना तो इनकी मजबूरी है। हम इनकी मजबूरी आप शिकारता नहीं ना कह सकते, नतीजा ही निकलिया। संसार अंदर किसी ने आख्या मेरे को अमर कथा है, किसी ने आख्या मेरे को अमर फल है, किसी ने आख्या मैं समुंदर अड़के उनके विचों घूम घड़ा अमृत का पट लै आना, किसी ने आख्या
कोई ऐसा चश्मा है जिस चश्मे का जल पीन नाल मनुख मरदा नहीं, तो सरदा चश्मा। तो मनुख ने इस मनुखी हर एक मनुखी लोड़ जड़ी सी मजबूरी सी उनका नजायज फायदा उठाया, बड़ा झूठ पैदा हो गया। समा बहुत थोड़ा चलती दिसदी, कई बार जो ऐसा प्रकरण शुरू होता है यह बड़ा टाइम लेंदे ने। यह प्रकरण मैं गल की जिन्हें अमर कथा का ना लिया शिवजी ने उन्होंने भी अपनी अमर कथा ते भरोसा नहीं, पर कह तो दिता ना मेरे कोई अमर कथा है, क्योंकि दुनिया में जो लोड़ प्रतीत हुई अमर हो जाने की तो उन्होंने अमृत चाहिए सी। नतीजा निकलिया वो अमृत लफज कई चीजा नाल जुड़ गया। आखिर में गुरु ने लफज एक सच लाना पाया, सच अमृत इन्हें मतलब झूठ अमृत भी कोई होता है। कह लगे तेन सच ते झूठ का नितारा पहला करना पेगा, सच की है झूठ की है। कह लगे इन दो हरफी फैसला आसान रहे आसान रहेगा। और एक जिन्नी सारी चीज तेन दिसनी है दिसन वाली स्थूल है वो सारी झूठ है। गुरबाणी मुताबिक अचानक संखेप में चंगे कह लगे सच ते झूठ की परख का मसला है ना, कि जिन्नी चीज तेन दिसदी है जो स्थूल है वह सारी झूठ है, ते जेड़ी नहीं दिसदी सूक्ष्म है वह सच है। लो आ दो चीजों का फैसला आसानी नाल कर लेगा। गुरु कहन लगे हुण तू इथों फैसला कर कि तू तन का अमृत लेना है कि मन का लेना है। लो इथों बड़ा आसानी नाल फैसला हो जाए, तन तो स्थूल है तन तो दिसदा, जदों तू तन का अमृत भरेगा इनका मतलब तू स्थूल अमृत नाल जुड़ेगा जिन्हों झूठ कहते हैं। असी किस अमृत अमृत समझ रहे, गुरु ने बाणी अंदर बार बार एक गल समझाई, कहने लगी का मतलब होंगे झूठ, ये झूठ है। असि आम जीवन में गल वरतने कि मनुख की आदत है झूठ न सच से सच में झूठ समझी फिरता है। हम तन है सी झूठ सच हो तन मिथ्या जा तन ने नहीं रहना इस तन धन तो क्या कर भैया इन पर रहना नहीं। जे सौ वरिया जीवना जे तू सौ वरा भी जीत जी लै भी तन हो सीखे तन ने तो फिर मिट्टी हो जाना। इन तू किसी अमृत नाल अमर किवें कर सकना, इन किसी अमृत नाल अमर किवें कर सकना। जे ये किसी अमृत नाल अमर हो सकता हों तो भाई दया सिंह का तन अज साडे विच हुंदा। कौड़ी सच्चाई है साडा गुफान देखो है कि असी कौड़ी सच्चाई भी कई बार जिनका जवाब साडे कोल ना होवे वह भी असी कबूल करन लई तैयार नहीं हुंदे। जे तांडा अमृत सच हुंदा भाई धर्म सिंह भाई हिम्मत सिंह भाई साहब सिंह साढ़े बच्चे बैठे होते, कोई अमृत नहीं ऐसा पैदा होया जिन्हों सच अमृत आखिए तो तन जिंदा कर दे। बिल्कुल नहीं, परीक्षा चना
कोई भी ऐसा अमृत नहीं जिहड़ा तने नूं हमेशा लई अमर कर देवे। असी दुखांत की वरत रहे हैं, असी जिन्ना अमृत लफज वरत रहे हैं सारा तन नाल संबंधित, तन नाल संबंधित असी सारा कुछ तन ते रख लिया, तन ते दस्तार सजाई, बड़ी चंगी गल है। दस्तार की सानू जरूरत है क्योंकि जिन्हें केस रखे ने उन सफाई वास्ते धूल मिट्टी ना पवे, दस्तार सजाई सजा के रखिए ताकि खूबसूरत की हो। वस्तु भी तो मनुख ने तन ढकन लिए बनाने ने, पर खूबसूरत किसी चंगे ट्रेलर को क्यों जाता है कि सोहने लगन। इसे तरह सिर ढकन की गल सी पर सोहनी लगे इसलिए खूबसूरत, दस्तार सजाने का मसला आ गया, चंगी गल है। पर असी आख्या नहीं, साडा अमृत ही है, आप लिखा पै गया। अज जिन्हें दुआला सजाया वो अमृतधारी है, जिन्हें दुआला नहीं सजाया वो अमृतधारी नहीं, वो कमजोर सिख है। जिन्हें दाड़ा प्रकाश किया है वो अमृतधारी है, जिन्हें दाड़ा प्रकाश नहीं किया सजाया हुआ है उन्होंने इतों तक कहता कि तू नहीं मुनी बराबर है जी। तो एक ख्याल करो, मैं अज उस स्थान में नहीं जाना चाहता दोबारा, क्योंकि असी अमृत तन नाल जोड़ लिया। एक विश्वास करो, बाणी ने बार बार ही गल दृढ़ कराई कि कोई अमृत ऐसा नहीं जिहड़ा तन नूं हमेशा जिंदा रख सके, क्योंकि स्थूल अमृत जिहड़ा है स्थूल तन नूं कदी भी जिंदा नहीं रख सकता। यह फैसला गुरबाणी दा गुरु ने आख दिता, जो भी सह सो सगल बिना से, इसलिए वो सच अमृत नहीं, सच अमृत नहीं। सच दे झूठता गिरना केड़ा आसान कर दिता गुरु साहब ने। इसलिए कोई ऐसी चीज नू अमृत ना समझ जड़ी तू समझे खरे तन नू जिंदा कर दिए जां स्थूल है ते वो मेरे वास्ते अमृत है बिल्कुल नहीं। असी तो खड़ोते ही तनते हैं जड़ी चीज दिसदी है, अपनी शक्ल है, अपना रंग है, उनकी अपनी निशानियां ने, असी उन्होंने वेख लिया आख्या भी ठीक है इनके अमृत तैयार हो सकता है। यह खंडा है, यह सरबलोद है, स्टील का खंडा नहीं उत्तर जा सकता। इनका मतलब स्थूल चीजों के उत्ते असी अमृत निर्भरता कर रहे हैं, बाटा सर्वलोक का होना चाहिए। मेरा मतलब यह नहीं कि ना करो, लेकिन मैं समझना भी इनकी पिछोकड़ में जिहड़ी कहानी है उन्होंने समझ लो। बेशक खंडा बाटा सर्वलोक का ही रखो, पर यह मत समझो कि सर्वलोक ने मैनू अमर कर देना है, बस मसला आ है। और खास करके तन नूं असीं सर्वलोक का खंडा ले लिया, सरलों का बाटा ले लिया। लिखण वाले ने तो इतों तक लिख दिता कि करद देवी जी ने दिती, इशारा हनुमान ने दिता। पढ़ के वेख लो, ये हनुमान ने इशारा दिता क्यों? ये गल कही हनुमान के हिस्से होर कोई चीज ना आई, हनुमान के हिस्से इशारा क्यों आया? क्योंकि गुरबाणी ने एक लफज लिख दिता, करम कर पछौटी मुफी टसरी, दादी ले लंका गढ़ पाड़ी ले रावण बन, सल बिसल तो खिले हरी, करम कर कछौटी मुफी टसरी। ओ उन्हां दी कहानी नूं जिक्र करके कह दिता वे इन्ने वड्डे वड्डे कम कीते हनुमान ने, लंका साड़ दित्ती, रावण दा बन जशोक बाग उजाड़ दिता,
ਇੰਨੀ ਵੱਡੀਆਂ ਕਾਰਜਾਂ ਕਰੀਆਂ ਸੀਤਾ ਨੂੰ ਭਾਲ ਕੇ ਜਾ ਕੇ ਉੱਥੋਂ ਆ ਕੇ ਦਸ ਪਾ ਕੇ ਲਿਆਉਂਦਾ ਤੇ ਇੰਨਾ ਕੁਝ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਿਲਿਆ ਕਿ ਰਾਮ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਪਛੌਟੀ ਕੱਛਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਤੈਨੂੰ ਇਨਾਮ ਵਿੱਚ। ਹੁਣ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੀ ਕਹਾਣੀ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੈ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਇਸ਼ਾਰੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਹਨੂੰਮਾਨ ਜੋੜ ਲਿਆ ਵੀ ਹਨੂੰਮਾਨ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹਨੂੰਮਾਨ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਇਤਿਹਾਸਕ ਰੱਖ ਕੇ ਕੁਝ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਭੁਲੇਖਾ ਕਿੱਥੋਂ ਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜੋੜ ਲਈਆਂ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰਮਤ ਨਹੀਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੰਦੀ। ਅਸੀਂ ਧਰਮ ਬਣਾ ਲਿਆ ਸਥੂਲ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਪਰ ਇਸੇ ਲਈ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਅੱਖੀਂ ਦੇਖ ਕੇ ਹੰਡਾ ਕੇ ਵੀ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਾ ਆਇਆ ਕਿ ਸਥੂਲ ਚੀਜ਼ ਕਦੀ ਧਰਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਉਹ ਸੂਖਸ਼ਮ ਹੀ ਹੁੰਦੀ। ਤੇ ਹੁਣੇ ਤੋਂ ਕਾਹੀ ਸੀ ਅੰਦਰ ਯਾ ਭੀਤਰ ਜੋ ਰਾਮ ਬਸਤਰ ਹੈ ਸਾਚੋ ਕਾਹੇ ਪਛਾਨੋ। ਇਹਦਾ ਸਪਸ਼ਟ ਫੈਸਲਾ ਕਹਿ ਲੱਗੇ ਜਿਹੜਾ ਅੰਦਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਰੱਬ ਵਸਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਅਕਾਲ ਆਖਦੇ ਕਾਲ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਲ ਦੇ ਘੇਰੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਆਉਂਦੀ ਦਿਸਦੀ, ਉਹ ਅਕਾਲ ਹੈ, ਆੜਾ ਨਾਲ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਅਕਾਲ ਹੈ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਮੌਤ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਮੌਤ ਤੋਂ ਰਹਿਤ ਹੈ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਦਿਸਦਾ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੂਖਸ਼ਮ ਹੈ। ਹੁਣ ਸੂਖਸ਼ਮ ਅਕਾਲ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿੰਨੀ ਅਜੀਬ ਗੱਲ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਬਾਟੇ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਖੰਡੇ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਤਾਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਦਿਸਦਾ ਇਹ ਸਰਬਲੋਧ ਹੈ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦਾ। ਅਸੀਂ ਪਤਾਸ਼ਿਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਤਾਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਦੇ ਕਿਸੇ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਵਾਸਤੇ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਇੱਕ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਖੇਤ ਦੇ ਦੁਆਲੇ ਸੁਖਮਣੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਰੱਖ ਕੇ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਗੰਨੇ ਜੋ ਉਗਾਵਾਂਗਾ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਪਤਾਸੇ ਬਣਾ ਕੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਕਰਿਆ ਕਰਾਂਗਾ। ਜਿਹਨੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਾਉਣਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਪਤਾਸੇ ਮੇਰੇ ਖੇਤ ਦੇ ਲਿਜਾਵੇ। ਸੋਚਿਓ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ, ਇਹ ਗੱਲ ਵੱਖਰੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਚੱਲ ਨਾ ਸਕੀ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਜਾਗਰਤੀ ਯੁੱਗ ਹੈ, ਪਰ ਇਹ ਕਿਉਂ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿਣ ਦੀ ਲੋੜ ਪਈ? ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੇ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਸਿੱਖ ਇਹਨਾਂ ਵਸਤੂਆਂ ਨੂੰ ਪਛਾਣਦਾ, ਬਾਟਾ ਸਰਬਲੋਹ ਦਾ ਹੈ, ਖੰਡਾ ਸਰਬਲੋਹ ਦਾ ਹੈ, ਪਤਾਸੇ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰੇ ਹੈ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਪਾਠ ਕੀ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਸ਼ਹਿਰਾ ਕਿਸੇ ਦਰਜੀ ਨੇ ਐਸਾ ਉਹਨੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕਸੀਉਣਾ ਪਹੁੰਚੇ ਤੇ ਪਾਈਆਂ ਨੇ ਗਿਣ ਗਿਣ ਕੇ ਵੇਖ ਕੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਹੜੀ ਅਜੀਬ ਗੱਲ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਸੱਚੇ ਸਰਬਲੋਹ ਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣ ਲਿਆ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਸੂਖਸ਼ਮ ਸੀ ਉਹ ਸੀ ਬਾਣੀ, ਉਹ ਸੀ ਬਾਣੀ। ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਤੂੰ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਮੈਂ ਉਹ ਜੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਪੜਚੋਲ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਵੀ ਜ਼ਰਾ ਪੜਚੋਲ ਕਰ ਲਵਾਂ, ਜਿਹੜੀ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਉਹ ਸੱਚੀ ਹੈ ਕਿ ਝੂਠੀ ਹੈ? ਲਓ ਮੇਰੇ ਤੇ ਨਾ ਛੱਡੋ, ਆਪੇ ਫੈਸਲਾ ਕਰ। ਮੈਂ ਤੇ ਇਸੇ ਲਈ ਇੱਕ ਸਵਾਲੀਆ ਫਿਕਰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਛੱਡ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਝਗੜਾ ਕੁਛ ਖੰਡੇ ਬਾਟੇ ਤੇ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਸਾਡਾ ਝਗੜਾ ਪਤਾਸਿਆਂ ਤੇ ਨਾ ਪਾਣੀ ਤੇ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਮਨੁੱਖਾਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਤੇ ਵੀ ਝਗੜਾ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਖੂਹ ਦਾ ਪਾਣੀ ਹੋਵੇ, ਜੇ ਨਲਕੇ ਦਾ ਪਾਣੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕਹਿਣਗੇ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ, ਇਹਦੇ ਚ ਚਮੜੇ ਦੀ ਬੋਕੀ ਪਈ ਹੋਈ,
चमड़े की बुक्की पई हुई है, इसलिए किसी नलके का पानी नहीं वरत्या जा सकता। हालांकि गुरु आखदा ऐसी तुसी की है, मासूम जम्मे मासूम निम्मे हम मासे के पड़ गए, उत्थे चमड़े की बुक्की है, इसलिए उस नलके का पानी जेड़ा अमृत नहीं बना सकता। अज भी अगे बता, यह सारा कुछ जेड़ा स्थूल से उनके प्रति तू जानने की कोशिश की, एक सी चीज सूक्ष्म भरिया चंगी गल है, पड़चोल चंगी गल है, पर इन्हें भी तो पड़चोल कर। सच की बाणी के लिए पड़चोल करनी तो फर्ज बनता है। लो मैं एक सवाल थोड़े सामने रखना, बाणी वो है जिंदे ते गुरु ने मोहर लाती है, ये आखे है अमृत सीकवे तैयार कर रहे हैं। अपनी रचना तो क्या हुआ वचन है कह देते हैं, सत गुर की बाणी सत सत कर जानो गुरु सिखो। सत का की अर्थ है सच, जे सच अमृत पीवे बनाना है तो तेनों ये सोचना पड़ेगा कि मेरिया सारिया चीजा सचिया हो। सतगुर की बाणी सत सत कर जानो गुर सिखो, ते निशानी की हर करता आप मुंह कढ़ाए, रब आप मुंह कढ़ाए। हम गुरु नानक पातशाह श्री गुरु ग्रंथ साहिब अंदर एक पासे सतगुरु मोर लाउंदे होण ते गुरु अमरदास पातशाह फिर सच्ची बाणी ते मोर लाउंदे होण ते आखदे होण आवो सिख सतगुरु के प्यारे हो गावो सच्ची बाणी, बाणी त गावो गुरु केरी बाणिया सिर बाणी, जिनको नदर कर्म होवे हिरदे तिना समाणी। अगे फिर पढ़ो, पीवो अमृत सदा रहो हर रंग, जपे हो सारंग पानी कह नानक सदा गावो ए सच्ची बाण। मेरा क्या हुआ लफ्ज़ ने गुरु अमरदास साहब आख रहे सच्ची बाणी, हरी करता आप मुंह कढ़ाउंदा एक पासे ओ बाणी जेड़ा जेड़ी गुरु आखदा जैसी माया हुई खसम की बाणी, तैसरा करी गया हम आपको बोल ना जानता, मैं कहया सब हुक्म आओ जी। एक पासे ओ बाणी ते एक पासे दूजा लिखारी जेड़ा अपनी रचना नू बाणी भी नहीं आखदा, कविता आख रहा है बाणी नहीं आखता, कि ये जीव गल है फिर भी नहीं समझ रहे पहचान नहीं करे, वो कविता आख रहा है कहता मैं एक बाणी नहीं उचारदा, ना मैनू किसी रब ने बाणी भेजी, मैं तो कविता बनाना। वो आप कहना ते बनाउंदा भी करते कोलो पुछ के नहीं भगौती को पुछ के, मेरे कहे हुए लफज नहीं उसके अपने ने। वो कहते प्रथम धरो भगवत को ध्याना, बोर करो कविता विद नाना, तरह तरह की कविता उचारना। देखो एक पासे गुरु कहता जैसी मैं खसम की बाणी,
पासे गुरु आखदे सतगुरु की बाणी सत सत कर कर जानो गुरु सिखो कर हर करता आप मूहो कढाए लफज भी बाणी ते कढाण वाला भी करता है ते दूजे पासे ओ बाणी लफज भी नहीं वरतदा ते करते दी गल भी नहीं करदा हुण फैसला तुसीं आप करियो ओ कहिंदा प्रथम धरो भगवत को ध्याना बार करो कविता बिदना मैं तरह तरह की कविता उचारना ते कहना ता जदो मैनू भगवती रहमत कर दी इत बस ले मैं पर किसी के अजीब गल है एक थां ते लफज इथों तक आखदा है बिन बिन चंड कृपा तुमरी कब हूं मुक्ते नहीं अक्षर हाँ करे हाँ कर हाँ उसे दे लफ्ज़ दे हे चंडी तेरी कृपा बिना मैं मुंह एक अक्षर भी नहीं बोल सकता भला जे इन असी गुरु गोबिंद सिंह साहब दा नाम देंगे तो फिर यह समझिए ना भी गुरु नानक नालों गुरु गोबिंद सिंह साहब की सोच बिल्कुल वक्री सी वो तो आखते हम मैं करते दी हुक्म बिना नहीं बोलता हम आप बोलना चाहता तो ये आखते हम हे चंडी मैं तेरे हुक्म बिना नहीं बोल सकता पढ़ा देना जिते थोड़े सामने रख देना कहता बिन चंड कृपा तुमरी कब हूं मुख ते नहीं अक्षर हम कर हे चंडका तेरे हुक्म बिना ता मैं एक अक्षर भी नहीं बोल सकता ते फिर हुण पुछो जी किस चंडका ने ओ के तुहाडे सामने आ चुके ने लफ्ज ओ कहंदा मैं उस चंडका दी गल करना जिंदे तांबे वरगे नैन तप रहे ने लाल होए होए ने ते शराब दे मस्त मस्ती विच मस्त होई होई अटपटे बोल बोल रही है उन्हें भी पता नहीं मैं की बोल रही है ये भी उसे दे लफ्ज ने जी भला उन्हें पता है कि चंडी शराब दी मस्ती विच अटपटे बोल बोल रही है तब ही वो आखरा ने तेरी हुक तेरे हुक्म डाली मैं बोलना जे असी खंडे ते बाटे दी पछाण करने आ के ए सरबलो दा होवे ते कदी बाणी दी भी पछाण कर ले ओसे भी तो पछाण कर सानू पता लग जाए सच की बाणी की है ए हुण तुसी आप सोचो करते अकाल पुरख दी रहमत कीती हुई सच की बाणी हो सकदी है कि प्रथम धरो भगवत को ध्याना बौर करो कविता बदनाना कोई कविता सच हो सकती है जिंदे सहारे अमृत बनाया जा सकता हो मृत्यु तो रहत शक्ति दे मृत्यु जड़ी है वो शरीर तक सीमित है वो कोई मिटा नहीं सकता भावे कोई अमर फल ले आवे भावे कुछ स्पेसर दे चश्मे ते चला जाए साधो ये तन मिथ्या जाए हाँ जेड़ा गुरु दी बख्शिश रब्बी अमृत जेड़ा बदलता नहीं जिंदे विच तब्दीली नहीं आउंदी जिन्हों कोई खत्म नहीं कर सकता गुरु ने बाणी विच ये कह दिता कहन लगे गुरु का शब्द सदा साध अटला गुरु का शब्द जेड़ा है वो हमेशा हमेशा अटल है वो कदी भी नहीं मरदा इसलिए जदो ओ अमृत रूपी गुरु शब्द जेड़ा है किसी मनुख दे अंदर हिरदे में चला जाता है वो अमर हो जाता है हिरदा अमर होंदा है ख्याल करियो जिस दिन सिख दे हिरदे में जपजी चला जाएगा ना उस दिन उन्हों मौत दा आत्मक मौत दा डर नहीं रहेगा शरीर में तो चला ही जाना इसलिए परियो गुरु ने इसे दा नाम सच अमृत आख्या ये है सच अमृत उस मनुख दे नेड़े मौत काल नहीं आउंदी हुंदी आत्मा कदी नहीं मरदी किसी जुल्म दे सामने भी जीउंदी है किसी हाथियां दे सामने भी जीउंदी है मौत भी सामने आ जाए तो आत्मा जीउंदी है क्यों
क्योंकि वो सच्चा अमृत सूक्ष्म बाणी का अमृत महान अमृत गुरु ने यह फैसला दिता है कहते हैं अपनी रचना तो एक गल आखते हो पह मरबे को विसरत नाहन तें चिंता तन चारा मैदान हो सोचो भला जेड़े गुरु तेग बहादुर साहब आप जाते ने औरंगजेब के सामने जेडे आप फैसला करते ने जीवन अदुति देन का संसारिक जीवन भला वो गुरु तेग बहादुर साहब आख सकते ने कि भय मरबे को विसरत ना है मैं मौत का डर सता रहा मतलब है कि मैनू तन दे जरन का दुख नहीं मैनू तो सता रहा है ये भय किते आत्मा न मर जाए आत्मा बड़ी राम राय दी झुक गया गुरु सिद्धार्थ छड़ दिता मुड़ के उस जीवंदी आत्मा गुरु दे मत्थे ना लग सकिया आत्मा जीवंदी सी गुरु नानक दी उन भला जे आखिए बाबर अपनी किसी शक्ति नाल डोल जुडोला लेंदा कमजोर कर देंदा नहीं सी कर सकता क्योंकि गुरु नानक को आत्मा नु ज्यों जिंदी रखन वाला अमृत सी उसी अमृत बाणी हर हाल तेरी सुनसन हो गई परम कत मेरी जिवें असी बाकी वस्तुआं नु परख रहे हां ते सोच के फैसला कर रहे हां साडियां उस थूल वस्तुआं ते साडी कसवटी ते पूरियां उतर जाणगियां भला ये बाटा किस चीज दा है एक शहरे दे किन्ने कबल ने किशहरे ने किन्नी कुर्सी उन्होंने खंड पतासे के वो जिन्हें वो भले बाणी दिता एक ही परख है कि वह मेरी सतगुरु की है तो अकाल पुरख वालों भेजी हुई है जिस बाणी नाल ये स्पष्ट हो जाए कि प्रथम धरो भगवत को ध्याना बौर करो कविता बिदलाना ऐसिया कवितावान नाल बनाया होया अमृत वो अमृत नहीं हो सकता मनुख का एक जो मन की लालसा का भुलेखा है ना मैं अमर कर देने वाली चीज चाहिए उनका नजायज फायदा उठाया जा रहा है गुरु बख्श करे सानू सच अमृत पीवे की आदत बने इन्हों शब्दों फतेह बुलाओ